हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू इन्वायरमेंट वॉरियर्स। और आज मैं आपके साथ एक छोटा सा थॉट शेयर करने वाली हूँ। आप कहीं भी जाते हो तो डेफिनेटली आपको प्यास लगेगी, एंड आप कहीं से पानी का बॉटल परचेस करते हो जो कि आपको पता भी होता है कि दिस इज़ नॉट बिस्लेरी, क्योंकि उसमें नाम स्पेलिंग गलत रहेगा, लेकिन आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है तो आपको वो पीना ही होगा वो पानी। क्यों ना आप एक प्लास्टिक की जगह एक बॉटल खरीद लो एंड इसमें अपना पानी लेके जाओ बाहर। नो हार्म। और इससे दो चीज़ होगा। पहला तो आपको पता होगा कि यू आर ड्रिंकिंग सेफ वाटर। दूसरा, प्लास्टिक का भी यूज़ कहीं ना कहीं हम इससे रोक सकते हैं ना, थोड़ा कम तो कर सकते, एकदम ख़त्म नहीं कर सकते, बट हाँ, अगर मैं कभी भूल गई पानी लाना या फिर मेरा बॉटल से पानी ख़त्म हो गया एंड यू हैव नो अदर ऑप्शन कि वहाँ पे कल वल या नल नहीं है, तो यू शुड परचेज डेफिनेटली। बट जहाँ पे हम कम कर सकते हैं वहाँ पे कर सकते हैं यार, सो थिंक अबाउट इट।